भाई लोग आखिर ऐसे ऐसे एंटिक बाबाओं की मैन्युफैक्चरिंग चल कहाँ रही है? आप अपने बच्चों को स्कूल क्यों भेजते हैं? स्कूल अच्छी जगह नहीं होती है। अबे गांजे को कस्तूरी मेथी समझ के खा लिया क्या? अब देखिए, स्कूल को तोड़िए, क्या बनता है? तेरी जैसी गंदगी बनती है। सो कूल। सो मतलब क्या होता है? इंग्लिश के टीचर ने सो का मतलब जूते मारना क्यों बताया था? अब समझ आ रहा है? ये सब अमेरिका की शादी से मैं साबित कर सकता हूँ। हाँ भाई, साबित हो चुका। तू ये बेस्ट जनरेशनल चूतिया है। गाली नहीं दे सकता।